जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू एमएम पिजन्स क्लब। क्या हाल है जी सब दोस्त भाइयों, खैरियत से हैं? आज आए हैं जी हम ज़रा उमर भाई के पास। नाइट टूर्नामेंट उड़ाया हुआ है उमर भाई ने। सात सात कबूतर हैं जी, सात कबूतरों वाला टूर्नामेंट उड़ रहा है। 4 से 10 बजे का टाइम है। सारे दोस्त भाई बैठे हैं। वाहिद भाई मुनसब आए हैं, अजान साहब बैठे हैं, शहजादे जिनकी मेहनत चल रही है। उस तरफ एहतिशाम भाई हैं। तो यहाँ पर अभी ज़रा कबूतर चेक कर रहे हैं क्या हिसाब किताब है। एक तकरीबन 5-6 आए हैं सामने, ऊपर दिखाओ जी। 5-6 सामने है। मौसम ख़राब है, भला करे टाइम से पूरे हो जाए और सारे बैठे तो फिर तो इंशाल्लाह शुगर अच्छा हो जाएगा। बाकी साथ साथ आपको अपडेट देते हैं जो भी सीन है इनका। ये जी पहला कबूतर आ गया जी। 6 बजे का टाइम है और पहला कबूतर आ गया। इसको सब्ज़ रंग कौन सा लगा हुआ है? ਤੁਸੀਂ ਸਾਂਭਲੋ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਲਿਓ ਸੁਣਨਾ। ये रंग भी मां लगना तो आज काली लाया है किधर परसों। परसों रंग लगने तो बाद उड़े कोई नहीं। वाह वाह। रात रह गई सही है। ये लाइट वाला बड़ा मतलब नवाज है। चलो इंशाल्लाह मेरे पास ख्याल करें हमारा भी बाकी बैठे होगा बैठ। लो जी पहला कबूतर बैठ गया। टाइम बताओ जी। 6:23 पे पहला कबूतर बैठा है जी। ये जी माशाल्लाह उमर भाई के 2 कबूतर मज़ीद और आ गए हैं। 2 भी नहीं बल्कि 3 कबूतर हैं। एक ये है, ये हैं जी 2 ये हैं सामने। बादल की वजह से पता नहीं सही कवर हो रहे हैं या नहीं। ये सामने इसी के साथ दूसरा कबूतर भी है। अब बादल की वजह से जो है वो
जूमिंग जो है वो इतनी काम कर रही नहीं है, कबूतर ये सामने ही घूम रहे हैं। बाकी थोड़े से और नीचे आते हैं तो फिर वीडियो कंटिन्यू करते हैं। ये देखें जी, अभी सामने आ गए ये नहीं जी, ये अब वाजिया हो गए हैं जी। एक ये है कबूतर और दोनों बल गई हैं। ये दो कबूतर हैं सामने, इनके ऊपर भी एक तीसरा कबूतर है, फिर उसके ऊपर भी 3 कबूतर, 6 के 6 कबूतर शो हैं माशाल्लाह। 6 के 6 कबूतर शो हो गए हैं इनके। दो तो ये बिल्कुल सामने क्लियर हैं। ये देखिए, टाइम तकरीबन 7 हो रहा है और 2 कबूतर बिल्कुल सामने हैं। टावर 2 टावर की हाइट पे होंगे। एक जो है इनसे ऊपर है वो थोड़ा सा होगा 3 साढ़े 3 टावर की हाइट पे, और बाकी जो 3 कबूतर हैं वो ऊपर अभी हाइट में। ये सामने आ गया जी, तीसरा कबूतर ये सामने जा रहा है ऊपर। ये है जी। बाकी ये थोड़ा सा और नीचे आते हैं तो फिर वीडियो कंटिन्यू करते हैं नमाज के अजान के बाद जी। ये आ गए हैं जी माशाल्लाह, दोनों छत के ऊपर टावर हाइट पे आ गए हैं। और इनसे ऊपर जो है वो तकरीबन अब 2 टावर, वो 3 टावर हाइट पे आया हुआ है। ये देखिए जी, चौथा कबूतर आ गया उमर भाई का माशाल्लाह। ये सामने तेरा दिमाग खराब है, ये तो कबूतरे की फ्लैश लगती नहीं, ये बंद कर रहा है, डिस्टर्ब हो सी कबूतर होगी। ये लें जी माशाल्लाह, बिल्कुल छत के ऊपर है। काल ये क्या है, ये बैठ रहा है। माशाल्लाह जी, बैठ गया जी। टाइम दसो जी, 7:21 पे। ये जी 5वां कबूतर बैठ रहा है उमर भाई का, ये सामने। ये आया है।
ये माशाल्लाह बैठ गया जी 5वां कबूतर। टाइम की है जी 7:29 पे 5वां कबूतर बैठा है जी। माशाल्लाह दोनों आ गए सामने, दोनों कबूतर सामने हैं। ये आ गया जी एक, अभी अंधेरा है, थोड़ा सा नीचे होएगा तो क्लियर हो जाएगा। ये सामने नीचे छेड़ लगा रहे हैं, ये छेड़ वगैरह लगा रहे हैं। कबूतर अभी नीचे आता है तो फिर मैं वीडियो कंटिन्यू करता हूँ, आपको दिखाता हूँ। चलो ठीक है, वो इंतजार है। अच्छा जी, आया जी माशाल्लाह सामने, आखिरी गेड़े में। ये आ गया, ये बैठ रहा है जी। ये आ गया जी, ये बैठ गया जी माशाल्लाह। क्या टाइम हो गया जी? टाइम 7:52 पे बैठा है जी। अब आखिरी एक बचा रह गया 10 नंबर, माशाल्लाह बड़ा अच्छा बैठ गया ये भी। ये जी उमर भाई के 6 कबूतर बैठे हैं, एक नहीं बैठ सका, आया हुआ था लेकिन बैठा नहीं है। बाकी पार्ट ऑफ गेम है जी इंशाल्लाह। उमर भाई बड़ा मज़ा आया है जी गेम ना सब है कि 6 माशाल्लाह बैठे, अच्छे बैठे नहीं बैठा थे। हाँ, पार्ट ऑफ गेम इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम से। ये जी माशाल्लाह अभी आखिरी बैठा है 7:52 पे 10 नंबर। ये पहचान तो आपने लिया होगा, ये उधर से आया हुआ है अपने पास से। डिज़ाइन वाली दुम, इसको अल्लाह पाक ने कुदरती डिज़ाइन दिया हुआ है दुम में। शहजादा माशाल्लाह बड़ा अच्छा परफॉर्म कर रहा है उमर भाई के पास। ये जी माशाल्लाह जुगनू बचपन में उड़ता रहा और अब जवान हो गया। क्या बात है, माशाल्लाह जी माशाल्लाह, बड़ी प्यारी चीज़ बनी है। अल्लाह पाक नसीब करे और इसको ज़िंदगी से दे तो बहुत प्यारी चीज़ है माशाल्लाह। ये जुगनू का बाप है जी माशाल्लाह। तस्वीर ये बाप है जी इसका, बड़ी प्यारी चीज़ है माशाल्लाह। लो जी, ये पट्टी चेक करें जी माशाल्लाह, ओवर टाइम की बेटी है, बड़ी प्यारी चीज़ है। हाथ में आते ही पता लग रही है कोई चीज़ आई है। ये भी जोड़ों के लिए रोकी हुई है, ये इंशाल्लाह जोड़ों में डलेगी अब। ये थी जी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। एक कबूतर नहीं बैठा लेकिन ये पार्ट ऑफ गेम है, आया हुआ था, लेकिन अब इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।